एमरी पेपर फेरेंगे। हाँ, अब हम लेते हैं एमरी पेपर। ये 4 mm का एमरी पेपर है और जो इसका लेदर चिकना नहीं रहा, इससे खुरदरा हो जाए। हाँ? जितना ही चिमकनी सतह है वो खुरदरी हो जाएगी, उससे ब्रेक क्या चपकेंगे नहीं। और ये ड्रम के अंदर भी एमरी पेपर करेंगे और उसके बाद फूक मारेंगे। अब हम करते हैं अपने बेरिंग में ग्रीस। करो साहब, बेरिंग में ग्रीस कर लेते हैं। तो पहले सील को बाहर निकाल लेते हैं और पुराने ग्रीस को अच्छे से साफ कर लेते हैं। ये हो गया पुराना ग्रीस साफ। और अब हम करते हैं इसमें नया ग्रीस, जो कि 1 नंबर मक्खन है। मक्खन के साथ खाया जाता है इसे, देसी घी से युक्त जैसे कि। और मशीनों की जान है ग्रीस, जैसी मशीन की जान ग्रीस है। जैसे आदमी की जान भोजन है, वैसे इस साइड पे बेरिंग की जान ग्रीस। आदमी को भोजन चाहिए और नया ग्रीस कर देते हैं इसमें भी। मशीनरी चीज की ग्रीस चाहिए। क्या हुआ, हुआ सब हुआ बहुत अच्छा सा। तो हम डालते हैं इसमें नए एप्लिंग रबर, जो अपने इसको हटा देते हैं। ये ताड़ी वाले का है और एलोवेल में सेट हो जाता है, दोनों एक ही रहते हैं। इसमें मुंगूचा रहता है। तो हम इसको फटाफट से काट लेते हैं और
पुराने इधर लाओ, पुराने को हटा देते हैं और चारों कट्टे नए डाल देते हैं कपलिंग रबर। इससे क्या होता है? इससे इंजन पर जोर नहीं आता है और रोकने में गाड़ी को झटका नहीं लगे, अपने को उड़ते वक्त हो या रोकते वक्त झटका नहीं मारे गाड़ी। और अब हम लगा देते हैं इसके वापस ड्रम प्लेट, ये ड्रम प्लेट ब्रेक इसके, और अब लगा देते हैं और वापस फिट किया जाएगा। फिट करने की प्रक्रिया चालू है और चेन सॉकेट में पूरे अच्छी तरह से फिट करके फिर। और अब हम लगाते हैं यहाँ घोटी, इधर लाओ, घोटी लगा देते हैं ये घोटी है और एक्सल को लगाते हैं और वो बाहर रह गई है। सेंचुरी लगा देते हैं और फिर 19 नंबर नट लगा देते हैं एक्सल की, एक्सल की नट कर देते हैं, लगा देते हैं टाइट। और अब लगाते हैं इसके ड्रम प्लेट का बोल्ट, 14 नंबर बोल्ट रहता है ये, सरन से देखो ले ये ड्रम बोल्ट है। इसको मशीन से थोड़ा टाइट कर देते हैं हल्के हाथ से। और अब लगाते हैं ब्रेक रॉड, ब्रेक रोड बोलते हैं, डंडी बोलते हैं। और ये कर देते हैं इसका टैग नट, और ये हो गया मशीन से टाइट हो जाएगा। ये इधर लाओ। पिछला व्हील का कंप्लीट है। अब हम इसके देखते हैं चेन, चेन थोड़ी लूज आ रही तो चेन को सेट कर लेते हैं। चेन को ले लेते, चेन थोड़ी लूज आ रही है तो 21 नंबर आने से बोल्ट को यूज करते हैं और करते हैं चेन को टाइट। यहाँ 10 नंबर 12 नंबर बोल्ट लग रहा है और ये चेन हो रही टाइट, ये हो गई चेन टाइट। इस साइड से थोड़ा कर देते हैं टाइट। अब हम कर देते हैं इसको 20 नंबर बोल्ट को टाइट। और अब हम मशीन से कर देते हैं इसका एक्सल टाइट। 17 घोटी साइड और उस साइड 19 नंबर, ये हो गया एक्सल टाइट। और अब इधर इस साइड डाल लेते हैं पूरा ब्रेक पे ओके हो गया और चेन भी सेट हो गया और केवल चिड़ी के बोल्ट को टाइट कर देते हैं इसके। और भैया लूज नहीं रहे, हिले डुले नहीं। और बोल्ट टाइट है। और अब हम चलते हैं अगले व्हील की ओर। अगले व्हील को खोलते हैं तो अगले व्हील को खोल लेते हैं। अब हम खोलते हैं मशीन से 14 नंबर बोल्ट एक्सल पे लगा के निकालने के बाद ब्रेक थोड़ा ब्रेक यूज कर देते तो ड्रम प्लेट निकालने में आसानी हो जाए। ये ड्रम प्लेट बाहर, सबसे पहले ब्रेक को घिस लेते हैं। आटे के पत्ते या रेत माल से दोनों से किसी से भी साफ कर सकते हैं। ये चिकना हो रहा है जिसको बढ़िया खुरदरा कर देते हैं इसके, जो ताकि ब्रेक अच्छे से लगे और चिपके नहीं। कई बार ये चिकना होने से ब्रेक चिपकने लग जाता है। बंद कर लो। ये हो गया किस्सा कंप्लीट। और अब हम करते हैं ड्रम की किस्सा। हमको कुछ लेते हैं कौन फिर कौन आडो से रखो कौन। ये हो गया ड्रम की किस्सा। और अब हम करते हैं बेरिंग में ग्रीस। पुराने ग्रीस को अच्छे से साफ कर लेते हैं
और बेरिंग की कैप हटा देते हैं। बेरिंग की कैप हटा के और पुराने ग्रीस को रिमूव कर देते हैं यहाँ से। बढ़िया आराम से पुराने ग्रीस को हटा देते हैं और अब करते हैं इसमें नया ग्रीस। ये होगा इसमें नया ग्रीस एक साइड और वापस सील लगा देते हैं और साफ कर देते हैं इसको अच्छे से। और अब हम करते हैं इसकी उस साइड अगली साइड पर। इस साइड के व्हील कैप हटाते हैं और बेरिंग की सील को बाहर निकालते हैं। थोड़ी टाइट होती है बेरिंग की सील, तो बेरिंग की सील बाहर निकाल देते हैं और अपन करते हैं अभी इसका ग्रीस रिमूव। तो ग्रीस रिमूव कर देते हैं और अब करते हैं इसमें नया ग्रीस। ये बढ़िया बेहतरीन क्वालिटी वाला ग्रीस है जो लगभग चले 5000 किलोमीटर तक आराम से खराब नहीं होता, 5000 किलोमीटर तक। और अब डालते हैं इसकी वापस कैप लगा देते हैं और बाहर वाली व्हील कैप भी लगा देते हैं और ये लगा देते हैं इसकी पट्टी। ये को ले चलते हैं अंदर की ओर। अब इसको करता है वापस सेट। हम प्लेट पर अंदर सेट कर देते व्हील में, एक बार घुमा के अब लगाते हैं वापस और पहिए को लगा देते ऊपर और लगाते हैं एक साइड। ब्रेक टाइट ओके, ब्रेक ब्रेक ओके, बंद करो। अब हम ब्रेक टाइट करते हैं और अब चलते हैं इसके फिल्टर की ओर। हाँ, फाइनल कंडीशन बोल्ट को खोल लेते हैं और स्क्रू ड्राइवर से इसके 5 बोल्ट खोलते हैं। हालांकि इसमें 4 बोल्ट लग रहे हैं, चारों बोल्ट खोल लेते हैं, बाकी कंपनी 5 रहते हैं। ये भी खोल लेते हैं। तो वो घुस के इसके अंदर जो हम आपको कहते हैं कि ये घुस के जो मैं काट डाला इसको आर पार कर दे, जिससे क्या कि इंजन में डस्ट जाती है। तो अच्छे से साफ कर देते हैं इसके अंदर से और इस वाले कमर को भी चौक के अंदर। हाँ, अब हम चलते हैं तो अब लगाता है इसमें एयर फिल्टर, क्योंकि ओरिजिनल है जेन्युइन 0। तो अब हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। अब हम डालते हैं इसमें नया फिल्टर। अच्छे से सेट करके लगा देते हैं इसका कमर। लगाते हैं अब इसके स्क्रू।
साइड पैनल, लगाते हैं इसका 10 नंबर बोल्ट। अब लगाते हैं इसका ऑयल बोल्ट, इधर ऑयल बोल्ट लगाते हैं, दार्जिट बंद करते हैं। अब डालते हैं इसके फिल्टर लगा देते हैं, ऑयल लीकेज ना हो। अब हम डालते हैं इसमें ऑयल, और डालते हैं इसमें 7720W40 है। और ये इंजन के लिए बेहतर है, ये गाड़ी गर्म नहीं होती है। बंद कर। अब हम इसको करते हैं ओपन, तो इसको ओपन करते हैं और इसके सेल को हटाते हैं। तो अब डालते हैं इसमें ऑयल, अब ऑयल हो गया पूरा। और अब लगाते हैं हम ऑयल गेज को। ऑयल गेज को पिलर से बढ़िया टाइट कर देते हैं। अब हम खोलने जा रहे हैं इसका प्लग खोल के बढ़िया कचरे को साफ कर देते हैं, कार्बन जमे हुए को। तो 16 नंबर के पानी से इसको खोल लेते हैं। खोल लेते हैं, तो इस पे कार्बन जम रहा है, इसको साफ कर देते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल काला काला हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अब हम इसको साफ कर देते हैं अच्छे से, बढ़िया क्लियर करके वापस लगा देते हैं। एक बार कार्बन को साफ कर देते हैं, जितना भी काला काला कार्बन है इसको साफ कर देते हैं। बंद कर दें। अब लगा देते हैं इसको वापस। तो ये हो गया अपने सर्विस, दोनों पहियों में ग्रीस हो गया, फिल्टर चेंज हो गया और ऑयल चेंज हो गया और प्लग साफ कर दिया। और अब हम इसको ले चलते हैं वॉशिंग की ओर। और कुछ पार्ट्स वो जैसे ढीला हो रहा तो उसको देख लेते हैं, कहीं लूज तो नहीं हो रहा। तो बाकी सब ओके है। और अब इसको एक बार हम टेस्ट ड्राइव करके और उसकी ओर ले चलते हैं।